हेलो किड्स। आज हम जानेंगे नए फ्रूट्स के नाम, उसके मज़ेदार फैक्ट्स और मज़ेदार साउंड इफ़ेक्ट्स। तो चलो सीखते हैं और मज़े करते हैं। ये देखो बच्चों, ये है ब्लूबेरी। ब्लूबेरी छोटे लेकिन सुपर हेल्दी होते हैं। इन्हें ब्रेन फ्रूट भी कहा जाता है। इसका रंग डीप ब्लू होता है और टेस्ट हल्का मीठा होता है। ये देखो बच्चों, ये है ब्लैकबेरी। ब्लैकबेरी जूसी और डार्क पर्पल रंग का होता है। इसमें विटामिन सी बहुत होता है जो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। ये देखो बच्चों, ये है रस्पबेरी। रस्पबेरी सॉफ्ट और टेंजी फ्लेवर वाला फल है। इसमें अक्सर डिज़र्ट और जूस में इस्तेमाल किया जाता है। ये देखो बच्चों, ये है लेमन। इसे हिंदी में नींबू कहते हैं। लेमन विटामिन सी का पावर हाउस है जो बॉडी को फ्रेश रखता है। इसका टेस्ट सावर होता है। ये देखो बच्चों, ये है स्वीट लाइम मतलब मौसमी। मौसमी का जूस समर का सबसे रिफ्रेशिंग ड्रिंक है। इसका टेस्ट हल्का मीठा और सूदिंग होता है। ये देखो बच्चों, ये है लीची। लीची का फ्रूट सॉफ्ट, जूसी और स्वीट होता है। समर सीजन में सबसे ज़्यादा खाया जाता है। ये देखो बच्चों, ये है ड्रैगन फ्रूट। ड्रैगन फ्रूट दिखने में यूनिक और टेस्ट में मिल्डी स्वीट होता है। ये बॉडी को कूल रखता है और डाइजेशन के लिए अच्छा होता है। ये देखो बच्चों, फिग। फिग को हिंदी में अंजीर कहते हैं। फिग सॉफ्ट होते हैं और एनर्जी से भरपूर होता है। ड्राइड फिग भी बहुत हेल्दी माना जाता है। ये देखो बच्चों, डेट्स से हिंदी में खजूर कहते हैं। डेट्स नेचुरल शुगर का बेहतरीन सोर्स है। ये एनर्जी तुरंत बढ़ा देता है। ये देखो बच्चों, ये है कस्टर्ड एप्पल। इसे हिंदी में सीताफल कहते हैं। सीताफल क्रीमी और मीठा फ्रूट है। इसमें विटामिन्स और मिनरल्स बहुत होते हैं। ये देखो बच्चों, ये है जैक फ्रूट। इसे हिंदी में कटहल कहते हैं। जैक फ्रूट दुनिया का सबसे बड़ा फ्रूट कहा जाता है। इसका टेस्ट मीठा होता है। इसे पकाकर भी खाया जाता है। ये देखो बच्चों, ये है एप्रिकॉट। इसे हिंदी में खुबानी कहते हैं। एप्रिकॉट सॉफ्ट और हल्का टेंजी मीठा फल है। इसमें विटामिन ए बहुत अच्छा होता है जो आंखों के लिए अच्छा होता है। ये देखो बच्चों, ये है प्लम। इसे हिंदी में आलू बुखारा कहते हैं। प्लम जूसी और स्वीट सावर टेस्ट वाला फ्रूट है। ये डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। ये देखो बच्चों, ये है पीच। इसे हिंदी में आड़ू कहते हैं। पीच सॉफ्ट और वेलवेटी स्किन वाला फ्रूट है। इसका टेस्ट स्वीट और बहुत फ्रेग्रेंट होता है। ये देखो बच्चों, ये है स्टार फ्रूट। इसे हिंदी में कमरख कहते हैं। स्टार फ्रूट काटने पर स्टार जैसा दिखता है, इसलिए इसे स्टार फ्रूट कहते हैं। इसका टेस्ट थोड़ा स्वीट और थोड़ा सावर होता है। ये देखो, ये है टैमरिंड। इसे हिंदी में इमली कहते हैं। इमली का टेस्ट सावर स्वीट होता है और इसे चटनी में यूज़ किया जाता है। ये देखो बच्चों, ये है ओड एप्पल। इसे हिंदी में बेल कहते हैं। बेल का शरबत समर में बहुत कूलिंग होता है। इसका फ्रूट हार्ड सेल और सॉफ्ट पल्प वाला होता है। ये देखो बच्चों, ये है शुगर केन। इसे हिंदी में गन्ना कहते हैं। शुगर केन स्वीट जूस वाला लंबा और स्ट्रॉन्ग प्लांट फ्रूट माना जाता है। इसका रस बॉडी को इंस्टेंट एनर्जी देता है। ये देखो, ये है एवोकाडो। एवोकाडो हेल्दी फैट वाला सुपर फूड है। इसका टेक्सचर बटरी और टेस्ट माइल्ड होता है। वाह किड्स, आपने 20 और नए फ्रूट्स के नाम और उसके मज़ेदार फैक्ट सीख लिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।